नमस्कार जी, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। तो गाइस चलिए इस बाइक को ट्राई करते हैं। देखिए, जब तक ये बाइक जो है स्टार्ट रहती है नॉर्मल, चलती नहीं है, तब तक इंजन के अंदर से ये कूं कूं की जो साउंड आप सुन रहे हैं वो नहीं आती। लेकिन जैसे हम बाइक का गियर डाल के चलते हैं, उसके बाद ये साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। ये साउंड जो है, एक जो बाइक है उसके अंदर एक पार्ट ख़राब होने से आता है। अब वो क्या पार्ट है, कैसे इसको चेंज करते हैं, वही चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए गाइज इस प्रॉब्लम को ठीक करते हैं। तो गाइज सबसे पहले जो है आपको बाइक का इंजन ऑयल निकाल देना है। उसके बाद आपको जो क्लच केबल है उसको इस लीवर से डिस्कनेक्ट कर देना है और फिर जो इंजन ऑयल गेज है उसको आपको खोल देना है। ये इसलिए खोली जाती है पहले क्योंकि ये अंदर जो है वेट के पीछे डली होती है और जैसे ही आप क्लच कवर को बाहर खींचोगे, यदि आप इसको नहीं खोलोगे तो ये गेज टूट जाएगी। उसके बाद किक पे जो 10 mm का एक बोल्ट लगा है उसको आप खोल लीजिए और किक को जो है इस तरह से हिला के बाहर निकाल सकते हैं। और यदि इस तरह से न निकले तो आप किसी पेंचकस वगैरह का इस तरह से सपोर्ट देके उसको बाहर निकाल सकते हैं। फिर आपको जो क्लच कवर है उस पर 8 mm के जितने भी बोल्ट मिले इस कवर पे उनको खोल देना है और खोलने के बाद क्लच कवर को इस तरह से हिला के बाहर निकाल लीजिए। क्लच कवर खुलने के बाद आपको जो वेट है, वेट पे जो स्क्रू लगे हैं उनको एक इम्पैक्ट ड्राइवर के द्वारा खोल लेना है और उसके बाद ये जो वेट प्लेट है उसको खोल देना है। फिर आपको जो वेट में एक नट लगा है उसको पुलर की मदद से खोलें। पुलर से खोलने पे ये फ़ायदा है, जो क्रैंक है, कई बार चोट से इस नट को खोलते हैं कुछ मैकेनिक भाई, तो जो क्रैंक है उसके अंदर वॉबलिंग आ जाती है और जो इंजन है वो वाइब्रेट होने लगता है। फिर बाइक का कंपन बंद नहीं होता, वो चोट की वजह से होता है। इसलिए आप इस तरह से स्पेशल टूल से इसको खोलें। ये इस तरह से इसमें एक वाशर भी लगा होता है और उसके बाद जो ये प्लेट लगी है उस प्लेट में दो आपको 10 mm के बोल्ट मिलेंगे, उनको आपको खोल लेना है और जब ये खुल जाए तो इस प्लेट को निकाल दें और फिर प्लेट को इस तरह से खाली कीजिए और साइड में रख दीजिए। उसके बाद जो लिफ्टर प्लेट है उस पर आपको 10 mm के 4 बोल्ट मिलेंगे, वासल के साथ लगे होते हैं ये, उनको आप इस तरह से खोल लीजिए। लिफ्टर प्लेट खुलने के बाद इसमें जो 4 स्प्रिंग डले हैं उनको भी आप निकाल दीजिए और उसके बाद यहाँ पर जो है क्लच में जो नट लगा है उसको भी आप पुलर की मदद से खोलें, चोट का इस्तेमाल न करें। और इस तरह से उसके बाद यहाँ पे एक वाशर लगा होता है और क्लच प्लेट को इस तरह से ही वापस निकाल दें। और ये पीछे टुकड़ी लॉक और कटोरी वाशर और ये क्लच हाउसिंग। चलिए अब हमें इस बाइक के अंदर ज़्यादा कुछ तो करना नहीं है, केवल हमें साउंड को बंद करना है, ठीक है। तो ये साउंड जाती है इस जो ये स्पॉकेट है उसकी वजह से आती है। इसको बोलते हैं प्राइमरी गियर। इसकी MRP 260 है। फ़िलहाल इसकी जो MRP है वो बढ़ चुकी है, 285 रुपये के आसपास हो चुकी है। ये मेरे पास पुरानी लिस्ट की पड़ी थी, 260 रुपये। पॉलीथीन पे ये मार्क आप ज़रूर देख लें, ये ओरिजिनल की पहचान होती है क्योंकि ये कंपनी ने पैकिंग यहाँ पर पहले प्लेन आती थी लेकिन अब इस तरह से आने लगी है। यदि आप इस प्राइमरी गियर को देखें तो आप आंखों से देख के नहीं पता लगा सकते कि ये ख़राब है या सही है। इसका सिर्फ एक ही तरीका है, इसको चेंज कर दें। और ये जो फ़िल्टर है इंजन ऑयल का,
उसको एक बार चेक जरूर कर लें क्लीन है या नहीं। यदि क्लीन है तो ठीक है, वरना उसको क्लीन करके वापस से डाल दें। अब नया प्राइमरी गियर को डाल दें, फिर क्लच हाउसिंग को वापस से डाल दें जैसे आपने निकाला था। उसके बाद जो वासल निकाला था उस वासल को वापस से लगाएं। उसके बाद जो टुकड़ी लॉक यहाँ पे निकला था उसको वापस लगाएं, और जो कटोरी वासल थी जो उस लॉक को रोक के रखेगी उसको लगा दें। और जो क्लच प्लेट आपने जिस तरह से निकाला था उस तरह से आपको सेट का सेट वापस से लगा देना है। और यहाँ पे फिर वासल और फिर जो नट आपने खोला था उसको वापस लगा दें, और पुलर की मदद से उसको अच्छे तरीके से टाइट कर दें। फिर जो 4 स्प्रिंग आपने यहाँ से निकाले थे उनको वापस लगाएं, और फिर लिफ्टर प्लेट लगाएं, और जो उस पर 10 mm के वासल के साथ बोल्ट लगे थे उनको वापस से लगा के अच्छे तरीके से टाइट कर दें। इनको बराबर टाइट करें, कोई कम ज़्यादा ना करें, वरना कई बार जो लिफ्टर प्लेट है ये एल्युमिनियम की होती है, टूट जाती है। उसके बाद जो प्लेट आपने नीचे से निकाली थी उसको वापस से लगा दें, और प्लेट लगने के बाद आपको जो है वेट को यहाँ पे ध्यान रखें, वेट को क्लीन जरूर करें। इस तरह से इस पे गंदगी लगी होती है बहुत ज़्यादा, और ये प्लेट होती है वेट की, इसके अंदर भी गंदगी लगी होती है। इन दोनों को क्लीन कर दें, क्योंकि यदि ये क्लीन नहीं होंगे तो सारा कचरा जो है वो इंजन की जो क्रैंक है, क्रैंक के अंदर जाएगा। जहाँ पे हम वेट लगा रहे हैं ना, इसके बीच में जो है एक होल होता है जहाँ पे वाशर लगाई जा रही है, वहाँ से उस होल के अंदर से क्रैंक के अंदर तेल जाता है, और ये गंदगी जो है वो क्रैंक के अंदर जाएगी। इसलिए वेट को क्लीन करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप क्लच हाउसिंग क्लीन करें ना करें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वेट को क्लीन जरूर करना है। और उसके बाद वाशर लगा के जो है इस नट को अच्छी तरीके से टाइट कर दें, और जो प्लेट आपने निकाली थी उस प्लेट को वापस से लगा दें। इसमें जो 4 स्क्रू यहाँ पे आपने खोले थे उनको लगा दें, और इस तरह से जो है आप इसके क्लच कवर में एक बार ठेसी जरूर देख लें लगी है नहीं, और क्लच कवर वापस से लगा दें। कि यदि किक सील लीक है तो उसको नहीं डाल दें। और जो इंजन ऑयल आपने पुराना निकाला था वो वापस से डाल सकते हैं। यदि कस्टमर चाहे तो नया भी डलवा सकता है, वो कस्टमर के ऊपर डिपेंड है, वो उसका बजट के ऊपर डिपेंड है, वो डलवाता है या नहीं। चलो भाई स्टार्ट कर। तो गाइज आप सुन सकते हैं बाइक के अंदर बिल्कुल भी साउंड नहीं है। तो यही प्रॉब्लम था इस बाइक के अंदर। यदि आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप इस जो प्राइमरी गियर होता है उसको चेंज करके इस साउंड को बंद कर सकते हैं। जब आप बाइक की ट्राई करें तो उस समय ही एक मैकेनिक को ये पता लग जाता है कि जो इस बाइक के अंदर प्राइमरी गियर डलेगा या फिर जो क्लच हाउसिंग है वो डलेगा। तो ये आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड है कैसे आप पता लगाते हैं कि बाइक का जो प्राइमरी गियर ख़राब है या फिर क्लच हाउसिंग।